गुड मॉर्निंग। ये देखिए स्नो स्टॉर्म आया है रात से, चारों तरफ स्नो ही स्नो है। काफी ठंडा है लेकिन अभी और ठंडा होगा। ये देखिए पूरा स्नो है, डेक भी पूरा स्नो से कवर्ड है, सब जगह स्नो है। और ये पूरा सब लोग अभी अपना ड्राइववे साफ कर रहे हैं। और घर पे क्या हो रहा है? घर पे इनका ब्रेकफास्ट चल रहा है एंड चाय बन रही है। और आज बनेगा, आज हम लोगों का फास्ट है तो बनेगा मखाना एंड काजू फ्राई। और ये चाय तैयार है में एकदम स्नो के सामने ये चाय और मखाना। Enjoy. Watch the full video on my channel.